बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह ये तीन बच्चे हैं जी। ये हैं शाह सुलेमान, ये शाह सुलेमान है, ये अब्दुल्ला सानी है और ये ज़िले सुबहान है। ये तीनों बच्चे पिछले 1.5 हफ्ते से ये खांसी, नज़ले, ज़ुकाम, गले की ख़राबी और बुखार का ये शिकार हुए और डॉक्टर साहब के मशवरे से, डॉक्टर उस्मान साहब के मशवरे से इनको होप वाटर और शुक्रगुजारी वाले प्रोसेस से गुजारा गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह बग़ैर किसी दवाई और दूसरे किसी ट्रीटमेंट के ये माशाल्लाह इस वक्त बिल्कुल तकरीबन सेहतमंद हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ही अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार हैं कि अल्लाह ताला ने ये मेहरबानी की और डॉक्टर उस्मान साहब इसका ज़रिया बने। अल्लाह ताला उनको भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हम उनका भी शुक्र अदा करते हैं।